बोलिए। जी एक्चुअली क्या है, मेरा ना ये इस साइड का थोड़ा पेन होता है, तो मैं थोड़ा ऐसा घूमूँ ऐसा बैठूँ। ग्रिप पेन होता है या शोल्डर पेन होता है? शोल्डर भी पेन बीच में होता है, थोड़ा इस साइड में थोड़ा पेन होता है। पेन कैसे आया था? जब खींचता ना जैसा। पेन स्टार्ट कैसे हुआ था? हिस्ट्री क्या है? पेन मतलब कब से पेन आ रहा है, कब से? पेन तो बहुत मतलब एक्चुअली पेन बहुत दिनों से है। मैंने बाद में सब मतलब ऐसा लगा कि हार्ट का प्रॉब्लम है, फिर ईसीजी कराया, फिर बाद में वो दोनों अपने जो करा था मशीन से चेक करते हैं, वो सब नॉर्मल है। फिर पता नहीं चला कि मतलब पेन एग्जैक्ट में आ कहाँ रहा है? यहाँ साइड से, बस साइड में पेन आ रहा है? यहाँ से साइड से तो पेन लगता है ना ऐसे। चुभन होती है सिर्फ यहाँ पे? हाँ यहाँ पे सर, यहाँ पे पेन आता है आगे? यहाँ ये एरिया में ये भैया जैसा बोलो ना, ये लेवल में ऐसा आता है। एग्जैक्ट जो पेन आ रहा है फ्रंट साइड में, यहाँ के इस साइड में आ रहा है या ये है? ऐसा आपको बता दो ना, ऐसा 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 मतलब कभी इधर कभी इधर कभी इधर ऐसा। ओके, गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम हो सकती है। दवा भी शायद उसका भी मतलब और मेरा बैक में थोड़ा इधर दिखता है, ये पोर्शन पेन करता है? हाँ जी। तो मतलब सब बीच बीच में पिन जैसा होता है मेरा, मतलब अचानक से होता है। मैं थोड़ा झुकूंगा तो थोड़ा बेंड होता है, थोड़ा घूमता हूँ ना। हाँ, वो दर्द है। अभी इस समय पेन कहाँ पे हो रहा है एग्जैक्ट? आगे की तरफ, पीछे की तरफ? आगे साइड में। आगे की तरफ पेन हो रहा है। ठीक है, थोड़ा सा मेरी तरफ आइए, और हाथ पीछे। गुड, लूज एकदम, लूज। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। गुड, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। गुड, ब्रीद इन, लूज एकदम। टाइट नहीं, टाइट नहीं, टाइट करेंगे होगा नहीं वो। गुड, लूज। गुड, चलो सीधा हो जाओ, थोड़ा इधर आ जाइए। गुड, इधर ना भी चलो। ये हाथ को खींचना, खींच, खींच, खींच के रख, खींच के रख, खींच के रख, खींच के रख, खींच और खींच। खींच के रखना, खींच और खींच, खींच। खींच, खींच के रख। छोड़ दे वो, इससे बाकी अभी से भी यही तक किया है। अभी नीचे वाला भी करते हैं। जो एक्चुअल पेन आ रहा था वो पेन आ रहा है क्या? यहाँ पे चेक करो। हाँ, नहीं आ रहा है? फिर हम उसको फाइनल करते हैं, नीचे तक भी ले लेते हैं रिप को। ठीक है, खींच। फाइनल बस चेक करिए।
चेक करिए जो पेन आपको अनईजी लग रहा था। कभी कभी ना इसमें ऐसा नॉर्मली अटकता है। ऐसा पेन हो जाता है। हाँ चलिए पेट के बल हो जाइए, हाथ पीछे। गुड गुड, सेट करिए, लूज एकदम लूज। चलिए गर्दन सीधी एकदम। चलिए चेक करिए, अभी थोड़ा होता है फिर क्या प्रॉब्लम मेरा मुझे थोड़ा ऐसा मुंह मारा ऐसा घुमा झुकूंगा ना तो इधर आधा होता है। करो पूरा करो, जितना पेन आता पेन लाओ। पेन आ रहा है, बैक में ऐसे ही बैक में आ रहा है ना। इधर जो पेन आ रहा था वो कम है, बैक में सिर्फ आ रहा है, बैठ जाओ उधर। ठीक है, आने दीजिए, बॉडी लूज एकदम लूज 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 लूज। चेक करो, ज्यादा ऐसा नहीं कर सकते और ये इधर ये ज्यादा करेंगे ना रिप के पीछे आ रहा है। ठीक है, और इधर ही आ रहा है, बस वही हिस्से में आ रहा है और कहीं नहीं आ रहा है। साइड नहीं आ रहा है, अभी जो इस साइड का जो पेन था वो निकल गया पूरा। इधर भी पेन नहीं है। अब इसे राइट हैंड साइड में, बैक साइड में मुंह वाला तो एक पूरा नीचे से लेके नीचे एक। चेक करिए, ऊपर है नहीं, पहले नीचे वाला देखिए, ऊपर वाला भी टच ही नहीं किया ना ऊपर वाले को। नीचे वाला खत्म हुआ। ठीक है, आइए इस चेयर पे आइए। ये नहीं ठीक है, हैमर देना। आई चेक करिए, बीच में ऐसा होगा। बीच में। ठीक, बैठिए, सिर के पीछे हाथ। रेडी, लूज।
चेक करिए। टर्न के टाइम पे ऐसे इधर क्यों होता है? टर्न के टाइम पे होता है ऊपर का पार्ट हो गया क्या? अभी लोअर पार्ट पे हम आएंगे। अच्छा ऊपर का पार्ट में अभी पेन आ रहा है क्या? एक साइड में सो जाओ, एक साइड में सो जाओ। प्रोटीन या कुछ लेते हैं क्या? हाँ, लॉक करो आपको। लूज, चलो उस साइड चलो। जितना लूज रखेंगे उतना अच्छा से एडजस्ट होगा, राइट? लूज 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 लूज। चलिए चेक। मच बेटर।